हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारी नई वीडियो में। आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं कि हम अपने फ़ोन से नोटिफिकेशन साउंड को कैसे डिसेबल कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे पास ओप्पो का फ़ोन है। यहाँ आप स्क्रॉल करेंगे, आपको बहुत से आइकन शो होंगे। आपने सेटिंग के आइकन पर क्लिक करना है। आपके पास बहुत से ऑप्शन आएंगे जिसमें आपने साउंड्स एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। अगेन आपके पास बहुत से ऑप्शन आएंगे जिसमें आपने नोटिफिकेशन साउंड पर क्लिक करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा पहले से ही इमर्ज पे अप्लाई है, इसको हमने नन कर देना है, जिसकी हेल्प से आपके नोटिफिकेशन साउंड डिसेबल हो जाएगी। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आई। अगर पसंद आई तो इसको लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। धन्यवाद।